वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक। आई होप कि आप खैरियत से होंगे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एनिमल स्पिन एप्लीकेशन के बारे में। काफ़ी सारे दोस्तों के भी कमेंट्स आ रहे थे, ये जो एप्लीकेशन है इस पर हमें वर्क करना चाहिए या फिर नहीं, तो ये एप्लीकेशन रियल है या फिर फेक है। तो आज मैं आपको इस एप्लीकेशन का फुल रिव्यू दूंगा, फुल गाइड जो है इसी वीडियो में आपको समझा दूंगा कि किस तरह आपने इस एप्लीकेशन को यूज़ करना है, क्या है इस एप्लीकेशन को हमने यानी कि यूज़ करना चाहिए या फिर नहीं। अगर हम इस एप्लीकेशन पर वर्क करेंगे, क्या ये एप्लीकेशन हमें अर्निंग वगैरह प्रोवाइड कर सकता है या फिर नहीं, आज मैं आपको इस एप्लीकेशन का फुल रिव्यू दूंगा। गाइस अगर आप भी फ्री की अर्निंग करना चाहते हैं, फिर फ्री की विड्रॉवल लगाना चाहते हैं, किस तरह लगाना है वो तरीके अगर भी आपको समझा दूंगा। तो सबसे पहले तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो जल्दी से कर दें सब्सक्राइब, और बेल के नंबर को भी लाजमी से ऑन करके रखना होगा ताकि जो भी इंटरेस्टिंग वीडियो मैं अपलोड करूँ आपको सबसे पहले मिल सकें। तो शुरू करते हैं वीडियो। इस एप्लीकेशन के टॉपिक के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस एप्लीकेशन की एनिमल स्पिन एप्लीकेशन का लाइव प्रूफ चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस एप्लीकेशन का अगर बात की जाए डाउनलोडिंग का व्यू, तो यहाँ पे देख सकते हैं 100+ एप्लीकेशन का डाउनलोडिंग है। अगर रिव्यू के बारे में बात की जाए तो 71 इस एप्लीकेशन का रिव्यू है, 4 स्टार है इस एप्लीकेशन की। तो इसके अलावा इस एप्लीकेशन को प्ले करेंगे, ओपन करेंगे, तो प्ले करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम स्टार्ट पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर स्पिन आपने करना होता है। स्पिन आप यहाँ से करके यहाँ से आप जो है इजीली वर्क वगैरह कर सकते हैं। तो बाकी अगर आप इस एप्लीकेशन से, तो यहाँ पर आपने स्पिन पर ही क्लिक करना होता है और यहाँ से आप कुछ भी रिसीव नहीं करने वाले। अगर आप इस एप्लीकेशन को स्पिन पर लगाएंगे, जो आपका यहाँ से अर्निंग होगा तो वो आपका यहाँ से विनिंग है। तो इस एप्लीकेशन से आपका अर्निंग जो होती है वो गोल्डन कॉइन्स के थ्रू होती है। इस एप्लीकेशन को एक्सचेंज किस तरह किया जाता है, क्या इस एप्लीकेशन से हमारा गोल्डन कॉइन्स एक्सचेंज होगा या फिर नहीं। तो गाइस इस एप्लीकेशन से आप बिल्कुल भी जो है वर्क वगैरह करके यहाँ से अर्निंग बिल्कुल भी नहीं कर सकते, क्योंकि ये पैसे देने वाली एप्लीकेशन नहीं है, ये एंटरटेनमेंट वाली एप्लीकेशन। एंटरटेनमेंट यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर, यहाँ से आप बिल्कुल भी कुछ भी रिसीव करने वाले नहीं हैं। गाइस अगर आप फ्री की अर्निंग करना चाहते हैं, फ्री की विड्रॉवल लगाना चाहते हैं, तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, जिसमें आप व्हाट्सअप का ग्रुप है, व्हाट्सअप का लिंक है, आप उसमें ज्वाइन हो जाएँ। वहाँ पर आपको अपडेट्स वगैरह आते जाएंगे, तो वहाँ पर उनको आप यूज़ करके अर्निंग आप इजीली कर सकते हैं। तो बाकी अगर आपको वीडियो पसंद है, इस वीडियो को आपने लाजमी से लाइक कर देना, चैनल को भी लाजमी से सब्सक्राइब करके रखें। तो गाइस तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। अल्लाह हाफ़िज़।